ट्रेडिशनल नाला ग्लेशियर आ रहा है। ये देखो ग्लेशियर की स्पीड कितनी है, पूरा माल लेकर आ रहा है। ये है ट्रेडिशनल नाला, बर्फ का ग्लेशियर आ गया है। ठीक 8 बजकर कितने मिनट हो, ठीक 8 बजकर 20 मिनट, 8:30 बजे ग्लेशियर आ रहा है। बस तेरे नजारे गयो दरिया सपोरो साइकिल मगर मसले आई है रुके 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 ना।